हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि फ़ोन पर बात करते समय आवाज़ सही से नहीं जा रही है या आवाज़ नहीं आ रही है, साफ बात नहीं हो पा रही है, तो कैसे इस प्रॉब्लम को सही करेंगे। तो इसके लिए मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है, फिर थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर ऊपर ऐप मैनेजमेंट या ऐप का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। जहाँ पर सभी ऐप्स रहते हैं वहाँ पर आप आ जाएंगे, इसी सेटिंग्स में आना है। अब नीचे आकर फ़ोन वाले ऐप को खोजना है, तो यहाँ पर है फ़ोन वाला ऐप, इस ऐप पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर फोर्स स्टॉप का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है, फिर फोर्स स्टॉप कर देना है। इतना कर लेने के बाद यहाँ पर स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। फिर क्लियर डाटा का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके ओके कर देना है। और ऐसा करने से आपका नंबर डिलीट नहीं होगा। इतना कर लेने के बाद होम स्क्रीन पर आना है। आप चाहें तो इस सेटिंग को यहाँ से भी कर सकते हैं। जो फ़ोन वाला ऐप है, इस ऐप पर टच करके रखना है, लॉन्ग प्रेस करना है तो यहाँ पर ऐप इन्फो का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ से आप फोर्स स्टॉप पर क्लिक करके फोर्स स्टॉप कर सकते हैं, मैंने अभी कर रखा है। फिर स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज पर क्लिक करके क्लियर डाटा भी कर सकते हैं। तो इतना आप जैसा ही कर लेते हैं, अब अपने मोबाइल को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना है, रीस्टार्ट भी कर सकते हैं। तो रीस्टार्ट कैसे करेंगे, तो देखिए जो मोबाइल का पावर बटन है जिससे मोबाइल लॉक करते हैं, इस बटन को दबा कर रखना है। तो यहाँ पर रीस्टार्ट का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करना है और फिर से क्लिक कर देंगे तो आपका फ़ोन अपने आप ही स्विच ऑफ होकर स्विच ऑन हो जाएगा। इससे कुछ डिलीट भी नहीं होगा और आपकी प्रॉब्लम सही हो जाएगी। फिर आप कॉल पर बात कर सकते हैं। तो गाइस, इस तरीके से आप ठीक कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।